देखिए ये मुर्गा ने इस बेबी का हाल बहुत ही बुरा कर दिया। ओह नो! चलिए चल करके देखते हैं। ओह माय गॉड! देखिए ये मुर्गा ने बेबी का हाल बहुत ही खराब कर दिया है। दोनों आपस में लड़ाई करके। ओह नो! चले बेबी चलो, रो मत तुम, अब उठ जाओ, चलो चलो। देखिए बेबी अब उठ गया। ओह नो! देखिए बेबी का हाल बहुत ही बुरा कर दिया। ओह माय गॉड! देखिए बेबी का तो खोपड़ी है ही नहीं। ओह नो! अब तो कुछ करना पड़ेगा। ओह माय गॉड! देखिए बेबी भी, देखिए यहाँ मुर्गा भी है। क्या हुआ? ओह माय गॉड! लगता है मुर्गा का भी हाल बहुत ही खराब कर दिया है इस बेबी ने। ओह नो! देखिए ओह माय गॉड! देखिए यहाँ पे तो एक बड़ा सा पैर था। ओह नो! ये पैर भी गिर गया। चलो पैर, चलो उठ जाओ, उठ जाओ, उठ जाओ। ओह नो! चले उठ गया। ओह नो! ओह माय गॉड! देखिए यहाँ पे तो पैरों की वाव कितनी अच्छी लग रही है। ओह माय गॉड! देखिए पैर की कलर तो बहुत ही नाइस लग रही है। ओह नो! ओह माय गॉड! देखिए वेरेट का कलर तो बहुत ही नाइस लग रही है। ये स्काई कलर और ऑरेंज कलर की पैरोट है। वाव बहुत अच्छी लग रही है। ओह नो! देखिए कितनी अच्छी आवाज कर रही है। ओह माय गॉड! ओह नो! देखिए बेबी बेबी कितना स्माइल कर रहा है। ओह नो! वाव कितनी स्माइल कर रही है। चलो बेबी अब तुम मिल्क पियो। देखिए बेबी मिल्क पी रहा है। चलो बेबी तुम साइड हो जाओ। ओह नो! ओह माय गॉड! देखिए यहाँ पे बेबी लोग का घर है। वाव कितनी अच्छी लग रही है। और यहाँ बेबी के दादाजी ये चेयर में बैठे हुए। वाव कितनी अच्छी लग रही है बेबी की तरह। वाह देखिए बेबी के दादा स्माइल भी कर रहे हैं। वाह लगता है कि बेबी के दादा कुछ बोल रहे हैं। ओह नो! ओह माय गॉड! देखिए यहाँ पे तो खरगोश खेल रहे हैं आपस में। ओह नो! देखिए ये जंगली जानवर है, यानी खरगोश। और देखिए लोग यहाँ जंगल में खेलने आए हैं। वाह कितने अच्छे से खेल रहे हैं। ओह नो! और देखिए कितनी अच्छी से आवाज भी कर रहे हैं। ओह माय गॉड! देखिए लगता है ये लोग चलते हुए। ओह नो! देखिए कितने अच्छे से रनिंग कर रहे हैं। ओह नो! वाह बहुत ही अच्छे से रनिंग कर रही है। चलो अब इनको कहता हूँ। वाह देखिए ये तो वाइट कलर की है। ओह नो! ये तो बहुत ही अच्छी लग रही है। वाह इसकी पैर तो बहुत ही नाइस लग रही है। ओह नो! चलिए दिखाते हैं आप लोग को ये रनिंग करता है कि नहीं। चलिए ओह माय गॉड! ये भी तो बहुत अच्छे से रनिंग कर रहा है। ओह नो! चलिए इनको अपनी जगह में रख देता हूँ। ओह नो! वाह देखिए ये तो पिंक कलर की है। ओह नो! वाह देखिए कितनी अच्छी लग रही है। वाह आवाज भी कितना अच्छा कर रहा है। ओह माय गॉड! चलिए चलिए इनका भी रनिंग दिखाती हूँ मैं आप लोगों को। ओह नो! देखिए कितनी अच्छे से रनिंग कर रहे हैं। वाह बहुत ही अच्छे से लोग रनिंग कर रहे हैं। चलो तुम लोग अब इस जंगल में खेलो और अपना खाना पीना भी इसी जंगल से खा लो। ओह नो! वाह देखिए कितने अच्छे से आपस में अब अपना भाषा में बातचीत भी कर रहे हैं। और कितना अच्छा लग रहा है। ओह नो! चारों मिलके आपस में खेल भी रहे हैं और इस जंगल में ऐशो आराम से अपनी जिंदगी जीवन यापन कर रहे हैं। ओह नो! कितनी अच्छी लग रही है। ओह माय गॉड! बहुत ही अच्छी लग रही है। चलो वाह कितनी नाइस लग रही है। ओह नो!